Welcome to the India Joy Influencer Con 2021. Hi everyone. So today we have with us Shalini, who is a mother, fitness influencer, fashion blogger, and how are you doing? All right. So my name is Samir and I'll be the moderator for this session. And first of all, I would like to ask you, what got you into fitness? It's a long story, but in short, I will tell you. I was very young, like I was around 13 years old, somebody, you know, my sister was just walking on the road and somebody touched my sister physically. I felt I should start, you know, doing something karate kind of thing. Next month only I joined my karate class, and from there my life began, and it's totally changed my life. Wow, that's amazing. Self-defense. I was black belt, Dan 3. I'm national, international gold medalist. I represented India twice. And after that journey, I got married. Then my family started. Yes. Then, mid of my family journey, I was just thinking, something, again, I'm missing my, you know, past life. Mm-hmm. So, yes. At the age of 36... Yeah, around 32, 33 years old when I was. So, I was a typical aurat ban chuki thi, do bachche ki mummy. And my life mein kuch motive nahi tha, sirf bachche, ghar, khana, peena, jo ek general housewife ka hota hai. So, mera wahi chal raha tha. Suddenly, mere ko ek homeopathy doctor se apne bachche ko leke gaye the kuch checkup karane. I just consulted with that doctor, I'm missing my part. I'm missing my Shalini journey. Or now I'm typical lazy housewife. Main tam thak jaati hu, main thoda sa walk karti hu, main tired ho jaati hu. So give me some medicine. Then she said, why don't you join yoga? Aur mere ko us journey mein ye dhyan nahi tha ki mere ko fir se kuch start karna chahiye. Yes. I joined yoga. फिर योगा जिम उसके बाद तो आई नेवर सी यू नो पीछे बैक मतलब कभी पीछे मुड़ के हम कभी देखे ही नहीं लाइफ को. और आज मेरे इतने इंस्टाग्राम हो या यूट्यूब मिलते अच्छा यू नो फैन फॉलोवर्स एंड आई डोंट नो हाउ बट या एवरीबडी इज रियली फील दे फील वेरी मोटिवेटेड बाय मी बीइंग 46 इयर्स ओल्ड बट आई स्टिल थिंक आई एम 26 इयर्स ओल्ड और बच्चे भी बड़े हो गए हैं. आई एम फ्री मोर तो मैं ज़्यादा फोकस हो गई अपने हेल्थ और फिटनेस को लेके. तो आई रियली विश कि जितनी भी लेडीज मेरे को देख रही है सुन रही है ना फिटनेस बहुत इम्पॉर्टेंट है. पता है मेंटली एंड फिजिकली हेल्दी होना इक्वली इम्पॉर्टेंट है जितना कि आप एक फोकस से अपने लाइफ टूवर्ड्स मैक्सिमम. डू यू हैव एनी क्वेश्चन देन आई विल आंसर टेल मी. नो You are doing great, and what you said is true. Motherhood is a full-time job, and to you know raise two children and have a fitness fit lifestyle, and while doing fashion blogging, all of those things. How do you manage your time? Is that can you share? I'm doing one job. I have one job, and I still can't find. I think that I can't find time, but I'm just not. You know, I don't work out. And my team has picked the most unfit guy to talk to a fashion influencer. But so you're never late for anything. Yeah, that's true. But you know, just any tips that you want to share, like to manage time, is there like a sleep schedule that you follow, or you know? मेरे को लगता है 24 घंटा जो time है ना बहुत ज़्यादा time है हमारे पास. लेकिन 95% लोग ये बोलते हैं time ही नहीं. कुछ भी पूछो तो टाइम ही नहीं है. दे डोंट हैव टाइम टू विश एनीवन. एक मिनट का कॉल करने का भी टाइम नहीं है कि बर्थडे विश भी करें. और मेरे को लगता है कि मैं सुबह उठती हूँ, अपने इन लॉज भी मेरे साथ हैं अभी, उनका चाय नाश्ता, फिर मैं जिम जाती हूँ, जिम से घर आई, फिर अपना प्रोटीन शेक, माई इन लॉज का ब्रेकफास्ट रेडी करना, मेरे हस्बैंड को ऑफिस भेजना, खाना पीना करके फिर अपने, मेरे पास तो टाइम ही टाइम है. जबकि मैं सारा काम करके भी मेरे पास टाइम ही टाइम है. मैं इंस्टाग्राम में भी अपने अपडेट करना, फोटोग्राफ्स, रील्स बनाना,
मैं यूट्यूब भी कर रही हूँ, मैं ट्रैवल भी करते रहती हूँ, मैं मतलब पता नहीं लोगों को क्यों फील होता कि टाइम नहीं, अगर टाइम निकालना चाहे, टाइम मैनेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. उसके लिए आपको टाइम से सोना होगा और टाइम से उठना होगा. पहले तो लॉजिक ये है, 99% लोग क्या करते हैं, 1 बजे रात में सो रहे, फिर 12 बजे, कुछ रूटीन है ही नहीं. उसके लिए लाइफस्टाइल की रूटीन फॉलो होना बहुत ज़रूरी है. मेरा 12 महीना रूटीन फॉलो होता है. या आई डू ट्रैवलिंग अलॉट, आई ट्रैवल अलॉट, बट स्टिल आई जस्ट मेंटेन दैट रूटीन. अगर मैं ट्रैवल भी कर रही हूँ, अगर मेरा वर्कआउट नहीं हो पा रहा है तो मैं वॉक इतना कर लेती हूँ, तो मैं कंपनसेट कर लेती हूँ. मैं कोशिश भी करती हूँ 10 से 11 बजे तक सो जाने का. बाहर में मैं जितने बजे रात में सोंगी, मैं सुबह 5:30 to 6 o'clock में उठ जाती हूँ, तो वो टाइम बहुत बच जाता है. अगर आप अर्ली राइजर हो ना, तो आपके पास पूरा सुबह से लेकर रात 10 बजे तक, 6 से रात बहुत टाइम है, 15 आवर्स टाइम है. यू हैव मल्टीपल थिंग्स यू कैन डू, बट ठीक है. यस दैट इज ट्रू एंड I'm gonna try to become an early riser. I'm actually a night owl. Like, I sleep at 2-3. So, most people nowadays are millennials, the Gen Z kids. They just, you know, spend all night on their phones and things like that. So coming to the next question, how has the pandemic changed your approach to fitness? Like, a lot of people were working out from their homes. Some people have picked up yoga, which is a great thing. And everyone had to adapt, right? Like, you know, some people were making dumbbells at their own homes with like their children's school bags. Yeah. So how did you manage the pandemic and still stay? The moment when I came to know that gym band ho gaya hai, mera dimag to pehle ghum gaya ki, oh my God. फिर मैंने सोची कि नहीं, ऐसे तो आई विल नॉट लेट डाउन माय हेल्थ. आई एंड माय हस्बैंड स्टार्टेड डूइंग योगा ऑनलाइन. आई स्टार्टेड योगा डूइंग, आई हैव माय योगा टीचर इन न्यू दिल्ली. तो वो भी योगा ऑनलाइन स्टार्ट किए और उनको वी स्टार्टेड फॉलोइंग एवरी डे. तो योगा करते थे, फिर मेरे को लगा नहीं, योगा भी उतना सफिशियंट नहीं लग रहा, आई नीड टू डू मोर. फिर जब से कुछ शॉप्स खुला, तो मैं ऑनलाइन और शॉप पे जाके जिम से जिम का कुछ इक्विपमेंट लेके आई, डंबल्स एंड ऑल. तो फिर स्टार्टेड डूइंग बोथ द थिंग. तो मैं अपना वेट को बढ़ने की वजह नीचे कर ली और मैं घर का सब काम करने लगी, झाड़ू पोछा, बर्तन, कमरा. मेरे को लगता था कि वो जिम को कंपनसेट करना तो घर पर कर लो. फिर मेरे को रियलाइज हुआ कि जिम का तो ज़रूरत ही भी नहीं है. अगर एक कॉमन लेडी अगर चाहती है फिट होना, देर इज नो सेंस ऑफ गोइंग जिम. अगर वो फोकस हो जाए कि घर का ही काम करके भी वो फिट हो सकती है, बट यू नीड टू बी लिटिल लिटिल रूटीन लाइफ. जिम का, घर का अगर काम कर लो, थोड़ा सा डाइट कंट्रोल कर लो, अर्ली अर्ली डिनर कर लो, छोटा छोटा चीज में अगर आप फोकस हो जाओगे ना, तो यू कैन अचीव योर गोल. अगर आप फिट हो सकते हो. और पता है, योर नेम इज समीर, राइट? यस. Yes, yeah. Sameer, you know what? In India, many ladies invest their money into their sari, jewelry, you know, fashions. Where even I do, but I yes. What I do, mainly priority is my fitness, my health. Yes. क्योंकि अगर आपका health, आपका figure, आपका mental level नहीं अच्छा होगा ना, आप कितना भी ज्वेलरी पहन लो, कितना भी expensive सारी पहन लो, that getter will not come. वो लेडीज अगर इन्वेस्ट उस कपड़े और ज्वेलरी के बदले अपने फिटनेस पे कर ले, जिम में एडमिशन ले ले, या योगा सेंटर ज्वाइन कर ले, रनिंग कर ले, मैराथन ज्वाइन कर ले, एनीथिंग उस ज्वाइन, आप अगर आप वॉक भी करें, उसमें कुछ पैसा खर्च नहीं है, सिर्फ एक शूज खरीदना है आपको, इवनिंग वॉक, मॉर्निंग वॉक. बट यू नो, आपको खुद से मोटिवेट होना होगा. मोटिवेट करने की आपको कोई रामदेव जी या सदगुरु को नहीं फॉलो करने का जरूरत आपको, यू नो, कितने लोग फॉलो करते हैं बट कुछ भी नहीं करते हैं. एग्जैक्टली. रामदेव जी को कितने करोड़ों लोग फॉलो कर रहे हैं, उसमें से हार्डली 1 करोड़ भी नहीं कर पा रहे होंगे योगा. आई नो दिस, इवन आई एम फॉलोइंग रामदेव जी. बट ठीक है, मैं योगा भी कर रही हूँ. मेरे को लगता है कि नहीं, आप फॉलो करो तो कुछ तो उनसे सीखो, कुछ तो करो आप. So, I think the thing is, initially motivation आ जाता है,
स्टार्टिंग में कि हाँ कल से मैं जिम जाऊंगा, हेल्दी खाऊंगा, सिक्स पैक बनाऊंगा। मगर एक वन अ फ्यू डेज वंस यू गो, वो इनिशियली थोड़ा जब बॉडी एक होता है या फिर बाद में ऑफिस में थोड़ा नींद आने लगता है, तो वी स्टार्ट थोड़ा लेजी हो जाते हैं कि हाँ छोड़ देते हैं। एक दिन मैं गया था, एक दिन गया था, पूरे 6 महीने का फीस भर के आया। गिन के 6 महीने में 6 बार नहीं गया हूं मैं जिम। इट्स सो व्हाट डू यू और हाउ डू मैं यू स्टे मोटिवेटेड थ्रू इवेंट्स दैट आर हैपनिंग अराउंड यू? डू यू हैव अ फिक्स शेड्यूल या आप अडेप्ट कर लेते हो कि हाँ आज सुबह कर लिया तो चलो कल सुबह काम है तो शाम में या दोपहर में कुछ ऐसा, ठीक है घर पे आज योगा कर लेंगे अगर जिम जाना हो नहीं रहा। व्हाट इज योर अप्रोच? फर्स्ट ऑफ ऑल एवरीवन शुड लव देयर ओन. अगर आपको अपने से खुद से प्यार है ना, और अगर आप चाहते हो कि आपको कोई एडमायर करे, आपके कोई फैंस हो, कोई कॉम्प्लीमेंट करे, आप जब मिरर में देखो तो आपको लगे कि मैं मिरर में देख रहा हूँ तो मैं शाहरुख खान लगूँ या मैं ऐश्वर्या राय लगूँ, उसके लिए तो आपको थोड़ा तो मेहनत करना होगा. जब तक आप अपने आप से प्यार नहीं करोगे ना, आप कुछ भी नहीं कर सकते हो. फिर सोचोगे चलो आज नहीं, मैं कल स्टार्ट करता हूँ. जिम आप जैसे बता रहे हो कि जिम ज्वाइन किए बट बॉडी में पेन हुआ, फिर नहीं गए. ये 99% लोग ऐसे ही करते हैं. बट अगर वो पेन हो रहा है ना, और यू नो व्हाट, जब मेरे बॉडी में पेन नहीं होता है तो नेक्स्ट डे मैं इंस्ट्रक्टर के पास जाती हूँ. मैं बोलती हूँ कि तुम मेरे को वर्कआउट ठीक से नहीं करवाए, इसलिए मेरे बॉडी में पेन नहीं हो रहा. आई वॉन्ट दैट पेन. दिस इज माई लॉजिक. आई वॉन्ट, जब मेरा ब्रेक होता है, वैकेशन का ब्रेक, देन व्हेन आई जॉइन माई जिम, तो आई जस्ट से कि मेक श्योर कि आई वॉन्ट दैट पेन टुमारो, सो दैट मेरा वर्कआउट कम्प्लीट हुआ रहे. तो उसके लिए यू नो व्हाट, मोटिवेट खुद हो, खुद से प्यार करो, खुद सब कुछ आप. माय इट्स ओके, गॉड. सो यू आर सेइंग नो पेन नो गेन बेसिकली। आल्सो एक ये कॉमन स्टीरियोटाइप है फिटनेस इंडस्ट्री में दैट कि जब लेडीज स्टार्ट लिफ्टिंग वेट्स वो बल्की हो जाते हैं, नहीं करना चाहिए, इट मेक्स यू मस्कुलर, जो इट शुडन्ट बी, दे से दैट इट शुडन्ट बी द केस। तो व्हाट आर योर थॉट्स, हाउ डू यू थिंक वी कैन ब्रेक द स्टीरियोटाइप? नहीं, इट्स वेरी रॉन्ग कंसेप्ट. इट फर्स्ट इज ऑफ ऑल मतलब ये लॉजिक ही गलत है. ये सब एक्सक्यूज है. यू नो व्हाट, दीज आर द एक्सक्यूज फॉर अस. नहीं, जिम ज्वाइन करना है क्योंकि मैं जब छोड़ दूंगी तो मैं मोटी हो जाऊंगी, उसके पहले गिव अप कर दिए हैं. दीज आर द यू नो हेड इन योर माइंड की द एक्सक्यूज है. आपको अपने आप से प्यार ही नहीं है. ये बिल्कुल गलत लॉजिक है. आप अगर आफ्टर 35 तो यू हैव टू डू जिम. अगर आप वेट ट्रेनिंग नहीं करोगे तो मसल्स तो आपके एकदम ढीले ढीले, यू नो टोन्ड अप बॉडी यस नहीं रहेगा, तो आप बहुत बल्की बल्की लुक नजर आओगे. हाँ आपको बल्की नहीं होना है तो उसके लिए तो आपको वेट ट्रेनिंग करना पड़ेगा. तो उसके लिए तो आपको जिम ज्वाइन करना पड़ेगा. अगर आप जिम नहीं भी करो, घर के अंदर आप 2 लीटर का पानी भी ले लेते हो ना बॉटल, उससे हाँ भी आप बाइसेप, ट्राइसेप, शोल्डर बहुत कुछ है. बिना जिम गए भी आप घर पे भी कर सकते हो. 2-4 डम्बल ही हाँ खरीद लो यार, है कि नहीं? डम्बल लेके ही घर पे करो. आजकल तो यूट्यूब इतना इजी हो गया. यूट्यूब में कुछ भी डालो, मेरा ही आप देख लो ना, मेरा ही यूट्यूब कोई कोई चेक कर लेगा कि आप घर के अंदर विदाउट इक्विपमेंट भी आप कैसे फिट रह सकते हो. यस तो बट सबके पास एक्सक्यूज है फिट नहीं रहने का. हाँ वो तो है, बट आपने बोला कि सम पीपल अपने आप के लिए एक्सक्यूज बना लेते हैं ये चीज, बल्कि हो जाएंगे ना, बट समटाइम्स स्पेशली वुमेन दे हियर इट फ्रॉम देयर फैमिली मेंबर्स, कोई मम्मी मना कर दी है किसी के, या इवन व्हेन यंग गाइस जब जिम जाते हैं ना तो बोलते हैं मत कर ज्वाइन यार, तू ज्वाइन करेगा बॉडी बना लेगा, फिर बाद में जब जिम छूट जाएगा किसी चीज की वजह से फिर आउट ऑफ शेप हो जाएगा, तो जैसा है वैसा ही रहे इज द मोटिव बेसिकली सबका। तो आप ये सोचो, आप अगर खाना खा रहे हो, महीना भर से खा ही रहे हो, तब तो ये तो प्लान नहीं करोगे यार मैं आज खाना छोड़ देता हूँ,
तो मैं तो बहुत पतला, फिर आप खाना पीना छोड़ के आप घर पे ही बैठ जाओ, पतले ऐसे ही हो जाओगे फिर आप ऐसे गलत तरीके से मोटिवेट होना ही नहीं चाहिए। लोग के कंसेप्ट है कि आप खाओगे या आप जिम जाओगे छोड़ दोगे तो आप मोटे हो जाओगे। नहीं, मोटे तो आप जिम नहीं भी ज्वाइन करोगे, कितने लोग तो जिम नहीं करते हैं तब भी वो मोटे हैं ना, घर पे भी बैठ के भी मोटे हैं। जी बिल्कुल, तो मोटा होना गलत चीज नहीं है, बट हेल्दी होना, अनहेल्दी होना इज रॉन्ग। कितने yes. लोग बहुत फिट हैं बट उनको डायबिटीज है, उनको थायराइड है। तो मेरा लॉजिक मोटा और पतला से बिल्कुल नहीं, मेरा लॉजिक ये है कि आपको हेल्दी होना चाहिए मेंटली एंड फिजिकली। बहुत yes. लोग हेल्दी हैं बट मेंटली एकदम सिक है, तो yeah. वो यूजलेस है, वो हेल्दी होना भी यूजलेस है, यू आर जस्ट वेस्टिंग। मेरा क्या है कि मैं मेंटली अगर हेल्दी हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे साथ साथ मेरे साथ जितने लोग जुड़े हुए हैं इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे या मेरे फ्रेंड्स फैमिली, मैं उन लोगों को ऑलवेज फ्री कंसल्टेंसी करती हूँ कि कुछ करो, कुछ करने से ही होगा। मेरा प्लान एट द एज ऑफ 30+ में आई प्लान कि आई विल नॉट इन्वेस्ट मनी इन माई मेडिसिन और इन हॉस्पिटल। इट्स बेटर टू इन्वेस्ट दैट मनी योरसेल्फ। आप अच्छा खाना ऑर्गेनिक खाओ, अच्छा जूस पियो, घर का हरा सब्जी खर्चा करो, आप सब्जी फल में वो इन्वेस्ट करोगे तब आप भूल जाओ कि आपको जिम जाना है कि नहीं जाना है। आप पहले अपने ऊपर इन्वेस्ट करना स्टार्ट करो। अगर महीना का आप 10,000 रुपया 5,000 रुपया मेडिसिन में दे रहे हो, आप उसका उसका 1,000 रुपया निकाल लो और थोड़ा हरा सब्जी बढ़ा लो, थोड़ा सा फल बढ़ा लो। आप इससे ही आपको फील होगा कि आप में एक तो पता है सबसे अच्छा फिटनेस में क्या, आप में कॉन्फिडेंस लेवल सबसे ज़्यादा बढ़ता है। आप फिट हो तो आपको खुद से पहले प्यार होना स्टार्ट होगा, फिर आपको लगेगा कि घर में लोग मेरे को एडमायर कर रहे हैं, मेरे से लोग सीख रहे हैं, तो आप मोटिवेट खुद से होने लगोगे। तो मतलब बहुत सारा लॉजिक मेरे पास तो नॉनस्टॉप लॉजिक है, सच्ची बता रहे। मेरे पास ये हाफ एन आवर का जो टाइम दिया है ना आप लोग, ये भी कम पड़ जाएगा इतना कुछ बताने के लिए मेरे पास। लेकिन जिसको सीखना वो 1 मिनट में भी समझ सकता है, जिसको नहीं समझना वो नहीं समझेगा। What you said is absolutely right. Health is wealth in this day and age. So, yes. Thank you for explaining on that. And do you use any supplements or do you recommend any supplements? I eat my homemade protein shake. I make all, you know, dry fruits mein sirf kaju ko chhod ke. I use, can I tell the recipe? Yeah, of course, please. In fact, we would note it down and share it with our viewers. You know that all dry fruits, that anjeer, akhrot, pista, badam, then peanut butter, fir oats, pani mein sabko mixi mein mix karo, ek banana dalo aur mixi mein grind karo aur usko ek shake banao aur pilo, wo aapka complete breakfast hai. Kyunki uske andar ek banana bhi gaya, kacha yes. oats ja raha hai, फिर आपका सारा ड्राई फ्रूट जा रहा है, सब कुछ एक मिक्सी के जार में मिक्स करना है, एक ग्लास स्मूदी रेडी है। आप खुद करके एक बार देखोगे ना, यू विल थैंक्स लेटर ऑन कि शालिनी यू हैव गिवन सच अ गुड आइडिया ऑफ दैट स्मूदी। और इट्स कंप्लीट प्रोटीन, किसके स्किन नहीं स्किन खराब हो रहा है, हेयर फॉल हो रहा है, वो सब चीज़ पर वर्क करेगा, पेट भी भरा रहेगा। 2 से 2 घंटा तो आपको कुछ खाने का ज़रूरत नहीं है। तो आई डोंट टेक एक्स्ट्रा सप्लीमेंट। या समटाइम्स आई मिक्स प्रोटीन पाउडर, कोई भी प्रोटीन पाउडर उसी उसी स्मूदी बनाते हैं ना, आई जस्ट मिक्स हाफ स्पून ऑफ प्रोटीन पाउडर एंड आई ड्रिंक आफ्टर माई वर्कआउट ओनली। ओके, सो देर आर अदर सप्लीमेंट्स ऑल्सो राइट, जैसे कि वेट लूज करने के लिए बहुत सारे सप्लीमेंट्स। नो, आई नेवर एवर इन माई लाइफ। नो, आई वॉन्ट टू नो योर थॉट्स ऑन दैट, कि लाइक लोगों को यूज करना चाहिए, डू यू थिंक इट्स गुड? और टेल यू वन थिंग, अब यू नो माय एज इज 46, ठीक है? यस। एंड इन दिस एज आई हैव नेवर टच टी, आई नेवर टच एनी अल्कोहल इन माय लाइफ, नो हुक्का, नो स्मोकिंग, नथिंग एवर इन माय लाइफ। आई हैव नेवर टच, इवन कोई पास भी करता ना वो तो आई जस्ट कंट्रोल माय यू नो ब्रीथ। पहला तो ये हो गया। सेकंड, अगर आपको अच्छा हेल्दी स्किन चाहिए ना, उसको आपको ये सप्लीमेंट्री ऊपर का नहीं लेना चाहिए, उसका okay. हर एक चीज़ का साइड इफेक्ट है। मेरे अगर मेरे सर में साल में एक बार कभी सच कभी गलती से भी सर में दर्द हो गया, आई विल नॉट टेक डिस्प्रीन, नेवर।
क्योंकि उस डिस्प्रीन का भी एक साइड इफेक्ट है। तो आई विल रिकमेंड एवरीवन कि आप कोशिश करो घर के अंदर घर का खाना जितना हो सके, आप मेडिसिन से लेके लहसुन से लेके आप हर एक चीज मेडिसिन में बनता है, जितने भी सप्लीमेंट्री है सब ये घर का ही चीज यूज होता है और हम लोग को बहुत इजी कर देते हैं, एक टेबलेट खाओ और वो आपका हो गया काम। बट आप मेहनत नहीं कर रहे हो कि आप एक सब्जी काट के बना रहे हो या फल काट के खा रहे हो, स्प्राउट्स खा रहे हो, जूस पी रहे हो। आप मेहनत से बचने के लिए लेजी लोग जो होते हैं ना वो सप्लीमेंट्री लेते रहते हैं और वो सोचते हैं कि बस मैं तो ले लिया अब मैं पतला हो जाऊंगा, उसका वो साइड इफेक्ट है। लोग जिम योगा और रनिंग से का कोई ये नहीं कि आप छोड़ दोगे तो मोटे हो जाओगे, आप सप्लीमेंट छोड़ दोगे तो आप प्रॉब्लम में आ जाओगे। Yes, makes sense. So I want to ask you, since you are a mother of two kids, क्या आपको लगता है कि like fitness as a lifestyle बच्चों को बचपन से ही सिखाना चाहिए, like school में या घर में भी? एकदम। मेरे दोनों बच्चे workout करते हैं मेरे साथ, मेरे husband, हम चारों family member एनी टाइम फिटनेस जिम के मेंबर हैं। वी आर पेइंग ईच मेंबर 20,000 ईयरली, तो 80,000 रुपये हम एक साल में पूरे फैमिली का मेडिसिन और हॉस्पिटल का खर्चा बचा के हम एनी टाइम फिटनेस जिम ज्वाइन किए हुए हैं। तो इट्स फेयर इनफ, आप एक इंसान अगर आप मेडिकल आप हॉस्पिटल में खर्च करते हो तो पूरे साल में 10-15,000 तो लग ही जाता होगा। हाँ, बिल्कुल। तो वो लोग हम लोग टच कुछ भगवान के दया से अभी तक कोई मेडिसिन नहीं खा रहे हैं, तो आई फील सो ब्लेस्ड। एंड मेरे दोनों बच्चे इतने मोटिवेटेड रहते हैं, मे भी मेरे को देख के या अपने आप को देख के उन लोग को भी लग रहा है कि अब हम लोग बड़े हो रहे हैं, मम्मी इतनी फिट है, दे वॉन्ट कि उन लोग भी फिट हो। तो हम लोग चारों फैमिली वाले एक साथ जाते हैं, वर्कआउट करते हैं, जिसका जो टाइम सूट करता है, बच्चों को इवनिंग में हम मॉर्निंग में, बट जाते सबको ही हम लोग वर्कआउट करते हैं। मतलब जिम में पिकनिक का माहौल है एकदम फैमिली के साथ। एकदम एकदम। बहुत बहुत सही। आल्सो आजकल ये डाइट्स बहुत सारे आ रहे हैं, लाइक इट्स लाइक एवरी मंथ देयर्स अ न्यू डाइट। अभी कीटो आया था बीच में, और मेरे को सर कीटो बारे पता भी नहीं कि होता क्या है, क्योंकि हम कभी फोकस नहीं होते ये सब चीजों। अच्छा, और एक है डाइट 16 आवर्स का फास्टिंग, इंटरमिटेंट फास्टिंग। अरे बाप रे। हाँ, उसमें भी देयर आर वेरिएशंस। एक तो है 16 आवर्स, एंड देन एक में तो वो पूरा दिन का खाना एक ही बार में खा लेते हैं, एक ही घंटे में। उसको कुछ वॉरियर डाइट कुछ बोल रहे हैं अभी। माय गॉड, कुछ लोग फास्टिंग करते हैं, वो दुर्गा नवरात्रा करते हैं कि 9 डेज पूरा फास्टिंग, ओनली वाटर। और हम लाइफ में आज तक लाइफ में बता रहे हैं एक दिन भी फास्टिंग नहीं किया। हम लोग का एक फास्टिंग फेस्टिवल होता है तीज, जो हस्बैंड के लिए करते हैं। यस, करवा चौथ। उसमें भी क्या है ना, होल डे आई एम फास्टिंग, बट इवनिंग होते होते आई नीड, तो आई टेक फ्रेश जूस एंड दो रसगुल्ला, तो वो मेरा कंपनसेट हो जाता है, बस वही मेरा फास्टिंग रहता है। और लोग ये सोच के फास्टिंग करते हैं कि मैं नहीं खाऊंगा मैं पतला हो जाऊंगा या हो जाऊंगी, ये एकदम लॉजिक गलत है। आप उससे ज्यादा खा लोगे, जब पेट खाना मांगता है ना तो आपको लगेगा कि और खा लेते, मैं तो फास्ट किया था ना लास्ट डे, आज मैं खा लेता हूँ, और वो जस्ट डबल कर देता है आपका फैट। यस, तो आई विल नॉट रिकमेंड ऑल दिस थिंग, नो फास्टिंग, नो सप्लीमेंट्री, like early to bed and early to rise I will recommend, और बोलेंगे कि आप प्लीज अर्ली डिनर खाना बहुत जरूरी है। I take dinner at 6:30 every night evening. That's great actually. I mean to have that kind of discipline in this day and age, it's amazing what you do. And I would like to be able to do that someday. I'm going to try my best. Kind of like the last question, how do you connect physical fitness with mental fitness? Like, very good being question. Physically, yes. Yes. Like, अगर आप physically fit हो ना, तो आप mentally healthy हो जाओगे. But उसके लिए आपको थोड़ा सा focus, struggle करके
पहले आपको होना चाहिए कि हर एक की लाइफ में ऑन एंड ऑफ होता है, मेंटली आप ब्रेकडाउन होते हो, समटाइम मैं भी होती होंगी, लेकिन जैसे ही मैं मेंटली ब्रेकडाउन होती हूँ, मैं मोमेंट आई थिंक कि नहीं, मेरे को मेंटल लेवल ब्रेकडाउन नहीं करना है, मेरे को वही चीज़ करना जो मेरे को लगेगा कि मैं बहुत खुश होने वाली हूँ। मैं yes. कल का एक एग्जांपल देती हूँ, मैं कल सो के उठी और मेरे सडनली मेरे पाँव में एकदम दर्द हो रहा था, मैं अपने हस्बैंड को बोली मेरे बहुत पेन हो रहा है सडनली, पता नहीं क्या हुआ, तो वो बोले कि जिम मत जाओ, हमने नहीं, आई गॉट रेडी, आई वेंट टू द जिम, आई डिड एवरीथिंग विथ माई लेग पेन्स, मैं पेन में हूँ बट आई डिड माई वर्कआउट, मैं घर आई, ब्रेकफास्ट करके मैं अपने बेटा को बोली कि मेरे पैर पाँव में दर्द है बट मेरे को इस चीज़ को नेगेटिविटी नहीं लेना है, लेट्स गो फॉर मूवी नाउ, क्योंकि मेरे को मूवी देखने से बहुत खुशी मिलेगा, एंड आई एंड माई सन वी बोथ वेंट टू द मूवी, मैं मूवी देखी, पॉपकॉर्न खाई, अपने आप को माइंड डाइवर्ट की, मैं अपने आप को मेंटली यू नो मैं अपने आप को बहुत हैप्पी फील खुद से करवाई, और जब घर आई मैं भूल भी गई कि मेरे पाँव में कोई दर्द भी था, वो पाँव के दर्द सच बताए वो चला भी गया। तो इट्स ऑल अबाउट हियर, आप अगर चाहोगे कि आपको yes. सर दर्द चाहिए, डिसिप्लिन चाहिए, मेडिसिन, तो आप सर दर्द लेके आ सकते हो। अगर आपको चाहिए कि सर दर्द हो रहा है और हटाना है, तो आपको मेंटली सोचना होगा कि मेरे को सर दर्द नहीं चाहिए, तो ये हो जाएगा। ये सब इधर है मेरे ख्याल से। Yes, that makes a lot of sense. You know, like if we can vision it, we can do it kind of attitude. It's yes. great to have. Yes. That's amazing. We are, our time is almost up. I have a question in the chat from Payal Datta. She's asking if you can suggest any protein powder. Yeah, you can make your homemade protein powder. I have one. I can show you that protein powder. Okay. See, this protein powder, my whole family, my son, my daughter, and myself, we take. Okay. But this protein powder, just don't take with water only. Just make that peanut butter, then yes. Oats with dry fruits and all. Or agar aapko ye nahi mil raha hai, to you can buy this also, whey protein. So, Payal, to answer your question, gold standard whey protein or whey isolate is good. Yes. So our time is up. Thank you very much, Shalini, for joining, and that was thank very. Thank you so much for having me. And I really wish जितने लोग मेरे को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, I just want them to be fit, you know. Yes, I'm gonna go work out today after this session. I'm very motivated. Thank you. So nice of you. Thank you. Bye. Take care. Bye.